फोटो खींच जल्दी से। खाना सेट करवा रहा हूँ क्या यार, फोटो भी नहीं खींच सकता क्या यार। फॉरवर्ड करो, फॉरवर्ड चलाओ। Forward. Okay, stop. और भाई किधर आप लोग? Okay, forward. Okay, stop. तो इधर देख के बोले गंगा मैया की जय। थोड़ा आगे के लिए बैठो, तुमको बोलो आगे बैठो, बाहर होके। हाँ, बाहर होके। Go forward. चलाओ भैया, फॉरवर्ड करो। ओके, स्टॉप। Okay, forward. Stop. Okay, back pedal. Reverse, all back. Stop. आज कैसा लग रहा? मजा आ रहा है ना? तो बोले गंगा मैया की गुड। कम ऑन, गो जंप। पकड़ के रखना। चलो रस्सी पकड़ना है बगल वाली। हाँ, चप्पल खोल रहे? हाँ, खोल दो। चश्मा निकालना। चश्मा निकाल दो। कम ऑन, जल्दी। यस, ये तो अंदर डाल दो इनको। यस, टूट जाएंगे। अपना वीडियो बनना चाहिए। बन रहे हैं ये देखो भाई, ये चश्मा उठा दे यार। चश्मे उसके नीचे टूटेंगे जब ऊपर खींचेंगे। यस, हेलो, एंजॉय भाई। देखो अपना क्या करना है, टंगना नहीं, अपना पूरा वेट जैकेट में डालो, पूरा वेट जैकेट में डालो, पूरा। ये रस्सी ढीला छोड़ो, ढीला पकड़ो, इधर आओ, पकड़ के इधर आओ। बहुत सही है ये। चलाना है इधर, चलाना है क्या? हाँ,
बोले गंगा मैया की Okay, go forward. ना बॉडी मूव करो एक साथ खींच चलो फॉरवर्ड करो फॉरवर्ड हेलो फॉरवर्ड करो क्या कर रहे हो फॉरवर्ड करो फॉरवर्ड गाइस फॉरवर्ड फॉरवर्ड भाई चलाओ यार अरे भाई फॉरवर्ड करो भाई बाहर कमांडो भैया क्या कर रहे हैं चलो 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 स्टॉप तो गाइस कैसा लगा रोलर कोस्टर मजा आ रहा है बोले गंगा मैया की बाहर के बैठो लो भाई इसने बैठाऊं कि कैमरे मजे तो आ गई है ओके फॉरवर्ड Stop! Okay, go forward. तो बोले गंगा मैया की गो फॉरवर्ड फास्ट फॉरवर्ड अरे फास्ट करो फॉरवर्ड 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 forward stop ओके गाइस तो कैसा लगा गोल्फ कोर्स मजा आया ना हाँ गिरना था स्टॉप पैडल लॉक करो अंदर रखो जाओ गो जंप कूद जाओ कूदो ना हाँ इधर साइड में भाई जाओ जल्दी जाओ गो जंप
नीचे रखना, पैर नीचे, राफ्ट के नीचे खड़े नहीं होना। सीट में बैठो भाई साहब, कैसा लगा भाई? लगा मजा आया? अभी रैपिड है, छूट गया। चलो सीट में बैठो जल्दी से। बाहर हो गए बैठो, बाहर हो गए, बाहर हो गए। पैडल लो, रैपिड है नेक्स्ट। चलो फॉरवर्ड गाइस। थोड़ा फन बनना है, थोड़ा मौका। पहले तो रियो बाइक फॉरवर्ड करो। स्टॉप, स्टॉप। गाइस कैसा लगा? मजा आया ना? तो बोले गंगा मैया की हिप हिप। चलो चलो फॉरवर्ड गाइस, फॉरवर्ड। देख कर पता नहीं था मुझे। मैंने कहा यार बहुत लोग डाले, पहले चली गई है मुझे। चलो फॉरवर्ड गाइस, फॉरवर्ड। चलो पूरा चल यार, फॉरवर्ड करो, फॉरवर्ड फास्ट। जान रहे हैं, ओके स्टॉप। ओके पैडल लॉक करो, कूद जाओ, गो जंप, जाओ जाइए। हाँ अरे फॉरवर्ड करो, फिर फॉरवर्ड करो। फॉरवर्ड करो, फॉरवर्ड करो। स्टॉप, जाओ। सीधा रखना, बॉडी को सीधा रख, एकदम सीधा, हल्का रखो, हल्का यार, हल्का टाइट टाइट मत रखो, हल्का रखो। अरे ऐसे मत कर बहन, नीचे घुस रहा है तो यार, रख एकदम सीधा अपने आप को, हल्का रखो। जाओ भाई जाओ, रस्सी पकड़े, कूद जाओ एकदम। इसी तरफ आ जाओ, यहीं आ जाओ, आ जाओ। हमारा साथी हमारे साथ है तो हमें क्या टेंशन है। ये साथी भी है। ले लो, इस रस्सी में जाओ, पीछे आ जाओ, रस्सी में आओ, छोड़ दो यहाँ से रात। अरे जाओ ना रस्सी में, पीछे जाओ। अरे छोड़ो इसको, ये पकड़ के रखो ना। अरे ये भी राफ्ट पे बंद रखा है, ये देखो। यहाँ से छोड़ो राफ्ट, ये देखो। कई सालों के हाँ देखो, पीछे जाओ, और लंबी रस्सी है, पीछे से पकड़ो। जाओ भैया, आप जाओ, चला जाओ मैं। इस रस्सी में आओ सब लोग। फोटो खींचो यार, खींचो यार। ये